27% घरों में ऐसे अप्लायंसेस क्यों होते हैं जो हमारे पर्यावरण के लिए हानिकारक हैं? एसी और फ्रिज तो रोज की जरूरत है ना? लेकिन सुनो, खास बात यह है, इन उपकरणों से सीएफसी और एचएफसी नाम की हानिकारक गैसें निकलती हैं। ये गैसें हमारे वायुमंडल में गर्मी को ट्रैप कर लेती है, जिससे ग्लोबल वार्मिंग होती है। सोचो ऐसे, जब भी आप अपना एसी चलाते हैं तो ये पृथ्वी पर एक छोटी सी रजाई डालने जैसा है। आपके लिए तो आरामदायक, लेकिन पृथ्वी के लिए नहीं। और सिर्फ हवा की बात नहीं है, जब पुराने फ्रिज और एसी कबाड़ में जाते हैं तो इनसे ये गैसें लीक होती हैं, जिससे और भी ज्यादा नुकसान होता है। तो आप क्या कर सकते हैं? ऐसे मॉडल्स चुनें जो पर्यावरण के अनुकूल हो और जिनकी एनर्जी रेटिंग अच्छी हो, और हमेशा रिसाइकल जिम्मेदारी से करें। छोटे छोटे बदलाव से बड़ा असर पड़ सकता है। सोच समझकर ठंडक पाएं।